Well, today's topic is, as I said, the psychodynamic theory of crime. So Sigmund Freud is an Austrian neurologist and a founder of psychoanalysis approach. And he has popularized this theory of unconscious motive and control much of our behavior. According to Sigmund Freud, most of our unconscious behaviors, which we are not being conscious, basically control our behavior. Please apply my cough, okay? Otherwise, I have to mute everyone. So Sigmund Freud, the theory ko mutabik, he believed that we all are carried out with the most important emotional attachment of our childhood, which often guide shape our future behavior. According to Sigmund Freud, right? He believed that hum sab wo behavior carry out karte hain, emotional attachment of our hum aaj tak apni life mein apna wo bachpan ka emotional attachment ka behavior carry out karte hain, which often guide or shape our future behavior. और उसी उसी के बुनियाद पे आज हमारा बिहेवियर शेप होता है. As I said in the intro, if we have a very good development as a child, we can easily shape and train our behavior. But if we have a negative sort of development or a mishap or some bad events in our early childhood experiences, तो फिर बड़े होके फिर हमारी लाइफ में उसका असर हमेशा के लिए रहता है और हम आसानी से अपने मसाइल को इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर पाते. ओके, सिगमंड फ्रॉयड एम्फेसाइज द इम्पोर्टेंस ऑफ अनकॉन्शियस माइंड एंड प्राइमरी अजम्पशन ऑफ फ्रेडियन थ्योरी इज द अनकॉन्शियस माइंड गवर्न्स बिहेवियर टू ग्रेटर डिग्री देन पीपल सस्पेक्ट. ओके, मतलब वही बात कि हम जितना भी कॉन्शियस हो, जितना भी हम अपने प्रेजेंट में रहें, लेकिन हमारी लाइफ में जो सबसे अहम रोल होता है वो होता है हमारे अनकॉन्शियस माइंड का, जो गुजर चुका होता है, जो बचपन में हमारे साथ हो चुका होता है. ओके, नाउ साइकोडायनामिक्स इज आल्सो नोन एज अ डायनामिक साइकोलॉजी इन इट्स ब्रॉडेस्ट सेंस इज अप्रोच ऑफ साइकोलॉजी दैट एम्फेसाइज द सिस्टमैटिक स्टडी ऑफ साइकोलॉजिकल फोर्सेस दैट अंडरलाइन ह्यूमन बिहेवियर feelings and emotions and how they might relate to early experiences. Okay, so this approach is primarily a psychological approach that explains that human behavior or feeling or emotions are basically related or underlined by our early experiences. Okay, I further explain it. Now, aa jaye sabse aham part pe. According to this theory of Sigmund Freud, psychoanalytical approach, he has classified human personality under three different component. Sigmund Freud ने इंसान की personality को तीन हिस्सों में या component में divide किया है. सबसे पहले आप देख सकते हैं, you can see here, the first one is id, id, id से मुराद id. It's not ID, it's id. Okay. Number two, ego. Number three, super ego. So at the heart of psychological process, according to Freud, the ego, which has battling with three forces, the id, the super ego, and the outside world. Let me explain it. Freud ke mutabik, insan ke personality primarily तीन हिस्सों में क्लासिफाई है, तीन हिस्सों पे मबनी है. सबसे पहला जो कंपोनेंट है हमारी पर्सनालिटी का वो है इड, आईडी. ओके, उसके बाद जो कंपोनेंट है वो है ईगो, ये जो थर्ड कंपोनेंट वो है सुपर ईगो. अब इन तीनों के को एक्सप्लेन किया गया है और बताया गया कि हम किस तरीके से बिहेवियर को सीखते हैं या असरअंदाज होता है. इड क्या होती है? अकॉर्डिंग टू फ्रेड, वी आर बॉर्न विथ our id. Okay, hum jaise paida hote hain, as we got birth as a child, hamari us life mein sabse pehle jo hamare sath cheez jo paida hoti hai wo hoti hai human id. Okay, human id basically kaam karti hai player principles par. Human id is that concept that work on player principles. Hamari aapko pata hai
हम सब की कुछ बायोलॉजिकल ड्राइव्स होती हैं। वो ड्राइव्स क्या होती हैं? ड्राइव फॉर फूड, वी हैव ड्राइव फॉर शेल्टर, वी हैव ड्राइव फॉर, वी हैव सम सेक्सुअल ड्राइव्स, वी हैव फिजिकल ड्राइव्स, वी हैव ड्राइव फॉर स्लीप, वी हैव ड्राइव फॉर फूड, वी हैव ड्राइव फॉर वाटर सेफ्टी। ठीक है, तो इंसान की कुछ बायोलॉजिकल अर्जेस होती हैं जो इंसान के कंट्रोल में नहीं होती। वो जिसे बच्चा पैदा होता है उसको नहीं पता होता कि दुनिया क्या है, क्या करना है, लेकिन उसकी उसकी जो बायोलॉजी होती है वो उसको सिखा देती है। क्या खाना, फूड खाना, रोना, सोना, नींद करना। ओके, अब ये वो चीजें होती हैं जो जिसके लिए हमें ट्रेनिंग की जरूरत नहीं होती। दीज आर रिजल्ट आवर बायोलॉजिकल अर्जेस। हम अपनी कोई भी बायोलॉजिकल अर्ज सीखते नहीं है, बल्कि हम सीखे हुए पैदा होते। लेकिन जो सोशल इश्यूज जो इसके होती है वो हम सीखते हैं, जैसे पढ़ना, लिखना, बोलना, स्विम करना, ड्राइविंग करना, कोई और स्किल सीखना, कुकिंग करना, वो सारी जो स्किल्स होती है दे आर नॉट बायोलॉजिकली रिजल्टेड, बट इट अकॉर्डिंग टू फ्रेड वी आर बॉर्न विथ इट। इट अलाउज अस टू गेट अवर बेसिक नीड्स मीट। इट हमें मौका देती है, इनकरेज करती है कि हम अपनी बुनियादी जरूरत, अगर हमें भूख भूख ही नहीं लगे, हमें हमारी बॉडी में बायोलॉजिकल असर हो, लेकिन हमारी बॉडी हमें ये नहीं कहे कि आप जाएं और खाएं, तो हम मर जाएंगे लेकिन हम खाना नहीं खाएंगे, या हम बड़ा बड़ा खराब मुंह करके मजबूर में खाना खाएंगे। ठीक है, नींद का आना, नींद के लिए सोने की तैयारी करना, या नींद को पूरा करने के लिए माहौल बनाना, ये भी बायोलॉजिकल ड्राइव है। ठीक है, अगर अगर हमें ये फीलिंग्स नहीं आती तो हम जबर से जागते रहते और हम सोते नहीं और बीमार पड़ जाते। इट का काम बड़ा सिंपल सा है। इट इज बेसिकली अनकॉन्शियस एलिमेंट ऑफ ह्यूमन पर्सनैलिटी। इट इज अनकॉन्शियस एलिमेंट ऑफ ह्यूमन पर्सनैलिटी, जो कॉन्शियस नहीं होता, जो अनकॉन्शियस होता है। और वो और इट जो होती है वो हमेशा काम करती है प्लेयर प्रिंसिपल्स पे। जो अच्छा लगे कर लें, जो इफ इफ इट फील गुड डू इट। इट कभी नहीं बताती कि कैसे करें, अच्छा क्या है, बुरा क्या है, ठीक क्या है, गलत क्या है। इट ओनली जनरेट ह्यूमन अर्जेस, ह्यूमन डिजायर्स, बट बेसिक डिजायर्स, जैसे मैंने अभी नाम लिया। ओके, तो इट इज अ बायोलॉजिकली ड्राइव्स जनरेटर। इट वो जनरेटर है जिससे हमारी बायोलॉजिकली जो डिजायर्स हैं वो जनरेट होती हैं, पैदा होती है। ठीक है, और फिर हम उनको पूरा कर लेते हैं। तो इट सिर्फ ये चाहती है कि गो एंड डू इट बिकॉज इट फील्स गुड। ओके, आपने सुना होगा वह सूली पर भी नींद आ जाती है, अगर किसी किसी को शायद मौत देनी हो और नींद हो तो उसको वही आ जाएगी। ठीक है, तो मतलब हमारे कुछ बाकी ऐसे डिजायर्स होती हैं हमारी लाइफ में, फिजियोलॉजिकल डिजायर, फिजिकल डिजायर्स, बायोलॉजिकल डिजायर्स, जो हम जिनको पूरा किए बगैर हम नहीं चल सकते। अच्छा, वी हैव ओनली फ्यू सेकंड्स अवे, सो वी विल बी डिस्कनेक्टेड, सो प्लीज ज्वाइन फास्ट सो दैट वी कैन कैरी आउट एंड प्रोसीड फर्दर लेक्चर। अभी मैं स्टॉप कर रहा हूँ। Let it be disconnected, so then I will take a new point.